रश्मि रथे पंचम सर्ग। आ गया काल विकराल शांति के क्षय का, निर्दिष्ट लग्न धरती पर खंड प्रलय का। हो चुकी पूर्ण योजना नियति की सारी, कल ही होगा आरंभ समर अति भारी। कल जैसे ही पहली मरीचि फूटेगी, रन में सर पर चढ़ महामृत्यु छूटेगी। संघार मचेगा, तिमिर घोर छाएगा, सारा समाज दृग्वंचित हो जाएगा। जन जन स्वजनों के लिए कुटिल यम होगा, परिजन परिजन के हित कृतांत सम होगा। कल से भाई भाई के प्राण हरेंगे, नर ही नर के सोनित में स्नान करेंगे। सूद बूद खो बैठी हुई समर चिंता में, कुंती व्याकुल हो उठी सोच कुछ मन में। हे राम, नहीं क्या यह संयोग हटेगा, सचमुच ही क्या कुंती का हृदय फटेगा। एक ही गोद के लाल कोख के भाई, सत्य ही लड़ेंगे दो भाई। सत्य ही कर्ण अनुजों के प्राण हरेगा, अथवा अर्जुन के हाथों स्वयं मरेगा। दोनों में जिसका उर फटे फटूंगी मैं ही, जिसकी भी गर्दन कटे कटूंगी मैं ही। पार्थ को कर्ण या पार्थ कर्ण को मारे, बरसेंगे किस पर मुझे छोड़ अंगारे। भगवान भगवान सुनेगा कथा कौन यह मेरी, समझेगा जग में व्यथा कौन यह मेरी। हे राम निरावृत किए बिना वृडा को, है कौन हरेगा जो मेरी पीड़ा को। गांधारी महिमामयी भीष्म गांधारी महिमामयी भीष्म गुरुजन है, धृतराष्ट्र खिन्न जग से हो रहे विमन है। तब भी उनसे कहूँ करेंगे क्या वे, मेरे मणि मेरे हाथ धरेंगे क्या वे। कहूँ युधिष्ठिर से यह मलिन कहानी, गल कर रह जाएगा वो भावुक ज्ञानी। तो चलूं कर्ण से ही मिलकर बात करूं मैं, सामने उसी के अंतर खोल धरूं मैं। लेकिन कैसे उसके सम्मुख जाऊंगी, किस तरह उसे अपना मुख दिखलाऊंगी। मांगता विकल हो वस्तु आज जो मन है, बीता विरुद्ध उसके समग्र जीवन है। क्या समाधान होगा दुष्कृति के कर्म का, उत्तर दूंगी क्या निज आचरण विषम का। किस तरह कहूंगी पुत्र गोद में आतु, इस जननी पासानी का हृदय जुरातु। चिंता कुल उलझी हुई व्यथा में मन से, बाहर आई कुंती कट विदूर भवन से। सामने तपन को देख तनिक घबरा कर, शीतकेशी संभ्रमयी चली सकुचाकर। उड़ती वितर्क धागे पर जंग सरीखी, सूधियों की सहती चोट प्रणाम प्राण पर तीखी। आशा अभिलाषा भारी डरी भरमाई, कुंती ज्यों त्यों जाहवी तीर पर आई। दिनमणि पश्चिम की ओर क्षितिज के ऊपर थे, घट उड़ेलते खरे कनक के भू पर। लालिमा बहा अग अग को नहलाते थे, खुद भी लज्जा से लाल हुए जाते थे। राधे राधे संध्या पूजन में ध्यान लगाए, था खरा विमल जल में युग बाहु उठाए। तन में रवि का अप्रतिम तेज जगता था, दीपक ललाट अपार सदृश लगता था। मानो युग स्वर्णिम शिखर मूल में आकर, हो बैठ गया सचमुच ही सिमट विभाकर। अथवा मस्तक पर अरुण देवता को ले, हो खरा तीर पर गरुड़ पंज निज खोले। या दो आरचिया विशाल पुनीत अनल की, हो सजा रही आरती विभा मंडल की। अथवा अगाध कंचन में कहीं नहाकर, मैनाक शैल हो खरा बाहु फैलाकर। सुत की से शोभा को देख मोद में भूली,
कुंती क्षण भर को व्यथा वेदना भूली। भरकर ममता पैसे निष्पलक नयन को, वह खरी सींचती रही पुत्र के तन को। आहट पाकर जब ध्यान करने खोला, कुंती को सम्मुख देख बितन हो बोला। पद पर अंतर का भक्ति भाव धरता हूँ, राधा का सूत मैं देवी नमन करता हूँ। है आप कौन, किस लिए यहाँ आई है, मेरे निमित्त आदेश कौन लाई है। यह कुरुक्षेत्र की भूमि युद्ध का स्थल है, अस्मित हुआ चाहता विभा मंडल है। सुना औघट यह घाट महाभयकारी है, उस पर भी प्रभया आप अकेली नारी। है कौन देवी कहिए, क्या काम करूं मैं, क्या भक्ति भेंट चरणों पर आन धरूं मैं। सुन गिरा गूढ़ गूढ़ कुंती का धीरज फूटा, भीतर का क्लेश अपार अश्रु बन फूटा। विगलित हो उसने कहा कांपते स्वर से, रे कर्ण वेद मत मुझे निदारुण सर से। राधा का सुत तू नहीं तनय मेरा है, जो धर्मराज का वही वंश तेरा है। तू नहीं सूत का पुत्र राजवंशी है, अर्जुन समान कुरुकुल का ही अंशी है। जिस तरह 3 पुत्रों को मैंने पाया, तू उसी तरह था प्रथम कुश्ती में आया। पा तुझे धन्य थी हुई गोद यह मेरी, मैं ही अभागनी पृथा जननी हूँ तेरी। पर मैं कुमारिका थी जब तू आया था, अनमोल लाल मैंने असमय पाया था। अतएव हाय अपने दूध मुँहे तनय से, भागना पड़ा मुझको समाज के भय से। बेटा धरती पर बड़ी दीन है नारी, अबला होती सचमुच यो सीता कुमारी। है कठिन बंद करना समाज के मुख को, सिर उठा न पा सकती पतिता निज सुख को। उस पर भी बाल अबोध काल बचपन का, सूझा ना शोध मुझको कुछ और पतन का। मंजूसा में धर तुझे ब्रज कर मन को, धारा में आई छोर हृदय के धन को। संयोग सूत पत्नी ने तुझको पाला, उन दयामयी पर तनिक न मुझे कसाला। ले चल मैं उनके दोनों पांव धरूंगी, अग्रजा मानकर सादर अंक भरूंगी। पर एक बात सुन जो कहने आई हूँ, आदेश नहीं प्रार्थना साथ लाई हूँ। कल कुरुक्षेत्र में जो संग्राम छिड़ेगा, क्षत्रिय समाज पर कल जो प्रलय गिरेगा, उसमें न पांडवों के विरुद्ध हो लड़ तू। मत उन्हें मार या उनके हाथ मर तू, मेरे सुत को न मारे, हो क्रुद्ध परस्पर ही प्रतिरोध उतारे। यह विकट दृश्य मुझसे न सहा जाएगा, अब और न मुझको मूक रहा जाएगा। जो छुपकर थी अब तक कुरेदती मन को, बतला दूंगी वह व्यथा समग्र भुवन को। भागी थी तुझको छोड़ जिस भय से, फिर कभी न हेरा तुझको जिस संशय से। उस जड़ समाज के सिर पर कदम धरूंगी मैं, डर चुकी बहुत अब और अधिक नहीं डरूंगी मैं। भी चाह पंख मन को प्रक्षालित कर लूं, मरने के पहले तुझे अंक में भर लूं। वह समय आज रण के बीच से आया है, अवसर मैंने भी क्या अद्भुत पाया है। बाजी तो मैं हार चुकी कब हो रही, बाजी तो मैं हार चुकी कब हो रही। लेकिन बिरंजी निकला कितना निर्मोही, तुझ तक ना आज तक दिया कभी भी आने। यह गोपन जन्म रहस्य तुझे बतलाने। पर पुत्र सोच अन्यथा न तू कुछ मन में, यह भी होता है कभी कभी जीवन में। अब दौर वत्स गोदी में वापस आ गया निकट विध्वंस ना देर लगा तू। अब दौर वत्स गोदी में वापस आ तू, आ गया निकट विध्वंस ना देर लगा तू। जा भूल द्वेष के जहर को, क्रोध के विष को, रे कर्ण समर में अब मारेगा किसको। 5 पांडव हैं अनुज बरा तू ही है, अग्रज बन रक्षा हेतु खरा
तू ही है। नेता बन कर में सूत्र समर का ले तू, अनुजों का छत्र विशाल बाहु का दे तू। संग्राम जीत कर प्राप्त विजय अति भारी, राज मुकुट पहन फिर भोग संपदा सारी। यह नहीं किसी भी छल का आयोजन है, रे पुत्र सत्य ही मैंने किया कथन है। विश्वास न हो तो शपथ कौन मैं खाऊं, किसको प्रमाण के लिए यहाँ बुलाऊं। यह देख पश्चिमी तट के पास गगन में, देवता दीपते जो कनकापसन में। जिनके प्रताप की किरण अजय अद्भुत है, तू उन्हीं अंशुधर का प्रकाश मैं सुत है। रुख पृथा पोंछने लगी अश्रु अंचल से, इतने में आई गिरा गगन मंडल से। कुंती का सारा कथन सत्य कर जानो, माँ की आज्ञा बेटा अवश्य तुम मानो। यह कर दिनेश चट उतर गए अंबर से, फिर हो गए तिरोहित मिलकर किसी लहर से। मानो कुंती का भार भयानक पाकर, वो चले गए दायित्व छोड़ घबरा कर। डूबते सूर्य को नमन निवेदित करके, कुंती के पद की धूल शीश पर धर के, राधे बोलने लगा बड़े दुख से। तुम मुझे पुत्र कहने आई किस मुख से, क्या तुम्हें कर्ण से काम सूत है वह तो, माता के तन का मल अपूत है वह तो। तुम बड़े वंश की बेटी ठकुरानी हो, अर्जुन की माता कुरुकुल की रानी हो। मैं नाम गोत्र से हीन दीन खोटा हूँ, सारथी पुत्र हूँ मनुज बहुत छोटा हूँ। ठकुरानी क्या लेकर तुम मुझे करोगी, मल को पवित्र गोदी में कहाँ धरोगी। है कथा जन्म की ज्ञात न बात बढ़ाओ, मन छेड़ मेरी पीड़ा न उकसाओ। हूँ खूब जानता किसने मुझे जना था, किसके प्राणों पर मैं दुर्भार बना था। सह विविध यातना मनुज जन्म पाता है, धरती पर शिशु भूखा प्यासा आता है। माँ सहज स्नेह से ही प्रेरित अकुलाकर, पैपान कराती उर से उसे लगाकर। मुख चूम जन्म की क्लांति हरण करती है, दृग से निहार अंक में अमृत भरती है। पर मुझे अंक में उठा न ले पाई तुम, पै का पहला आहार न दे पाई तुम। उल्टे मुझको असहाय छोड़कर जल में, तुम लौट गई इज्जत के बड़े महल में। मैं बचा अगर तो अपने आयुर बल से, रक्षा किसने की मेरी काल कबल से। क्या कोर कसर तुमने कोई भी की थी, जीवन के बदले साफ मृत्यु ही दी थी। पर तुमने जब पत्थर का किया कलेजा, असली माँ के पास भाग्य ने भेजा। अब जब सब कुछ हो चुका शेष 2 क्षण है, आखिरी दाव पे लगा हुआ जीवन है। तब प्यार बांध कर अंचल के पट में, आई हो निधि खोजती हुई मरघट में। अपना खोया संसार न तुम पाओगी, राधा माँ का अधिकार न तुम पाओगी। छीनने स्वत्व उसका जो तुम आई हो, पर कभी बात यह भी मन में लाई हो। उसको सेवा तुमको सुकृति प्यारी है। तुम ठकुरानी हो वह केवल नारी है। तुमने तो तन से मुझे काट कर फेंका, उसने अनाथ को हृदय लगाकर सेका। उमरी नसने की उज्जवल धार हृदय से, तुम सूख गई मुझको पाते ही भय से। पर राधा ने जिस दिन मुझको पाया था, कहते हैं उसको दूध उतर आया था। तुमने जनकर भी नहीं पुत्र कर जाना, उसने पाकर भी मुझे तनय निज माना। अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं, माता कह उसके बदले तुम्हें पुकारूं। अर्जुन की जननी तुम्हें न कोई दुख है, ज्यों त्यों मैंने भी ढूंढ लिया निज सुख है। फिर भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में यह बात नहीं आती है। आचरण तुम्हारा उचित या कि अनुचित था, या समय में मेरा जन्म न शील विहित था। पर एक बात है
जिसे सोचकर मन में मैं जलता ही आया समग्र जीवन में। अज्ञातशील कूलता का विघ्न न माना, भुजबल को मैंने सदा भाग्य कर जाना। बाधाओं के ऊपर चढ़कर धूम मचाकर, पाया सब कुछ मैंने पौरुष को पाकर। जन्मा लेकिन लेकर अभिशाप, हुआ वरदानी, आया बनकर कंगाल, कहाया दानी। दे दिए मूल जो भी जीवन ने मांगे, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। पर हाय हुआ ऐसा क्यों वाम विधाता, मुझ वीर पुत्र को मिली भीरू क्यों माता। जो जमकर पत्थर हुई जाति के भय से, संबंध तोड़ भागी दूध मुहे तने से। मर गई नहीं वह स्वयं मार सूत को ही, जीना चाहा बन कठिन क्रूर निर्मोही। क्या कहूँ देवी, मैं तो ठहरा अनचाहा, पर तुमने माँ का खूब चरित्र निभाया। था कौन लोभ थे अरमान हृदय में, देखा तुमने जिनका अवरोध तनय में। शायद यह छोटी बात राज सुख पाओ, वर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ। सम्मान मिले यश बढ़े वधु मंडल में, कहलाओ साध्वी सती वाम भूतल में। पाओ सुत भी बलवान पवित्र प्रतापी, मुझसा अगन जन्मा नहीं मलिन परितापी। सो धन्य हुई तुम देवी सभी कुछ पाकर, कुछ भी ना गवाया तुमने मुझे गवाकर। पर अंबर पर जिनका प्रदीप जलता है, जिनके अधीन संसार निखिल चलता है, उनकी पोथी में भी कुछ लेखा होता है, कुछ कृत उन्होंने भी देखा होता है। धारा पर साध्या जात पुत्र का बहना, माँ का हो ब्रज कठोर दृश्य का वह सहना। फिर उसका होना मग्न अनेक सुखों में, जातक असंग का जलना अमित दुखों में। हम दोनों जब मरकर वापस जाएंगे, ये सभी दृश्य फिर से सम्मुख आएंगे। जग की आंखों से अपना भेद छिपाकर, नर वृथा तृप्त होता मन को समझाकर। अब रहा न कोई विवर शेष जीवन में, हम भली भांति रक्षित हैं पटावरण में। पर हंसते कहीं अदृश्य जगत के स्वामी, देखते सभी कुछ तब भी अंतर्यामी। सबको सहेज कर नियति कहीं धरती है, सब कुछ अदृश्य पट पर अंकित करती है। यदि इस पट पर का चित्र नहीं उज्जवल हो, कालीमा लगी हो उसमें कोई मल हो, जो रह जाता क्या मूल्य हमारी जय का, जग में संचित कलुषित समृद्धि समुदाय का। पर हाय न तुम में भाव धर्म के जागे, तुम देख नहीं पाई जीवन के आगे। देखा न दीन कातर बेटे के मुख को, देखा केवल अपने क्षण भंगुर सुख को। विधि का पहला वरदान मिला जब मुझको, गोदी में नन्हा दाना मिला जब मुझको। क्यों नहीं वीर माता बन आगे आई, सबके समक्ष निर्भय होकर चिल्लाई। सुन लो समाज के प्रमुख धर्म ध्वजधारी, सूतवती हो गई मैं अनब्याही नारी। अब चाहो तो रहने दो मुझे भवन में, या जाति च्युत कर दो मुझे भेज दो वन में। पर मैं न प्राण की इस बनी को छोड़ूंगी, मातृत्व धर्म से मुख न कभी मोड़ूंगी। यह बड़े दिव्य उन्मुक्त प्रेम का फल है, जैसा भी हो बेटा माँ का संबल है। सोचो जग होकर कुपित दंड क्या देता, कुछ सा कलंक के सिवा और क्या लेता। उड़ जाती रजसी ग्लानी वायु में खुलकर, तुम हो जाती परिपूत अनल में धुलकर। शायद समाज टूटता ब्रज बनकर तुम पर, शायद घिरते दुख के कराल घन तुम पर। शायद वियुक्त होना पड़ता परिजन से, शायद चल देना पड़ता तुम्हें भवन से। पर सह विपत्ति की मार अरी रहती तुम, जग के समक्ष निर्भीक खड़ी रहती तुम। पी सुधा जहर को देख नहीं घबराती,
क्या था किया प्रेम तो बढ़कर मोल चुकाती। भोगती राज सुख रहकर नहीं महल में, पालती खरी हो मुझे कहीं तरु तल में। लूटती जगत में देवी कीर्ति तुम भारी, सत्य ही कहलाती सती सुचरिता नारी। मैं बड़े गर्व से चलता शीश उठाए, मन को समेट कर मन में नहीं चुराए। पाता न वस्तु क्या कर्म पुरुष अवतारी, यदि उसे मिली होती सूची गोद तुम्हारी। पर अब सब कुछ हो चुका व्यर्थ रोना है, गत पर विलाप करना जीवन खोना है। जो छूट चुका कैसे उसको पाऊंगा, लौटूंगा कितनी दूर कहाँ जाऊंगा। छीना था जो सौभाग्य दारुण होकर देने आई हो, उसे आज तुम रोकर गंगा का जल हो चुका। परंतु गरल है लेना देना उसका अब नहीं सरल है। खोला न गूढ़ जो भेद कभी जीवन में, क्यों उसे खोलती हो अब चौथे पन में। आवरण परा ही सब कुछ पर रहने दो, बाकी परिभव भी मुझको ही सहने दो। पैसे वंचित गोदी से निष्कासित कर, परिवार गोत्र कुल सबसे निर्वासित कर। फेंका तुमने मुझ भाग्यहीन को जैसे, रहने दो त्यक्त त्यज विस्वन्न आज भी वैसे। है वृथा यत्न ये देवी मुझे पाने का, मैं नहीं वंश में फिर वापस जाने का। दी बिता आयु सारी कुलहीन कहा कर, क्या पाऊंगा अब उसे आज अपना कर। यद्यपि जीवन की कथा कलंगमयी है मेरे समीप, लेकिन वह नहीं है। जो कुछ तुमने कहा बड़े ही दुख से, सुन उसे चुका हूँ मैं केशव के मुख से। जाने सहसा तुम सबने क्या पाया है, जो मुझ पर इतना प्रेम उमड़ आया है। अब तक नसने से कभी किसी ने हेरा, सौभाग्य किंतु जग पड़ा अचानक मेरा। मैं खूब समझता हूँ कि नीति यह क्या है, असमय में जन्मी हुई प्रीति यह क्या है। जोड़ने नहीं बिछुए भी युक्त कुलजन से, फोरने मुझे आई हो दुर्योधन से। सिर पर आकर जब हुआ उपस्थित रण है, हील उठा सोच परिणाम तुम्हारा मन है। अंक में न तुम मुझको भरने आई हो, कुरुपति को कुछ दुर्बल करने आई हो। अन्यथा स्नेह की वेगमयी ये धारा, तट को मरोड़ झकझोर तोड़ कर कारा। भुज बढ़ा सींचने मुझे न क्यों आई थी, पहले क्यों यह वरदान नहीं लाई थी। कि सब पर चिंता डाल अभय हो रहना, कि सब पर चिंता डाल अभय हो रहना। इस पार्थ भाग्यशाली का भी क्या कहना। ले गए मांग कर जनक कवच कुंडल को, जननी कुंठित करने आई रिपु बल को। लेकिन यह होगा नहीं देवी तुम जाओ, जैसे भी हो सुत का सौभाग्य मनाओ। दे छोर भले भी कभी कृष्ण अर्जुन को, मैं नहीं छोड़ने वाला दुर्योधन को। कुरुपति का मेरे रोम रोम पर ऋण है, आसान न होना उससे कभी उरिन है। छल किया अगर तो क्या जगन में यश लूंगा। प्राण ही नहीं तो उसे और क्या दूंगा। हो चुका धर्म के ऊपर न्योछावर हूँ, मैं चढ़ा हुआ नैवेद्य देवता पर हूँ। अर्पित प्रसून के लिए न यूं ललचाओ, पूजा की वेदी पर मत हाथ बढ़ाओ। राधे मौन हो रहा व्यथा निज कह के, आंखों से झरने लगी अश्रु बह बह कर। किंतु के मुख में वृथा जीभ हिलती थी, कहने को कोई बात नहीं मिलती थी। अंबर पर मोती गुढ़े चिकुर फैलाकर, अंचल उड़ेल सारे जग को नहलाकर। सारी में टांगे हुए अनंत सितारे, थी घूम रही तिमरांचल निशा पसारे।
थी दिशा स्तब्ध नीरव समस्त अग जग था, कुंजों में अब बोलता न कोई खग था। झिल्ली अपना स्वर कभी कभी भरती थी, जल में जब तब मछली छप छप करती थी। इस सन्नाटे में दो जन सरित किनारे थे खरे, सीलावत मूक भाग्य के मारे। था सिसक रहा राधे सोच यह मन में, क्यों उबल पड़ा असमय 20 कुटिल वचन में। क्या कहे और यह सोच नहीं पाती थी, कुंती कुत्सा से दीन मरी जाती थी। आखिर समेट निज मन को कहा पृथा ने, आई न वेदीक पर का मैं फूल उठाने। पर के प्रसून को नहीं पर धन को, थी खोज रही मैं तो अपने ही तन को। पर समझ गई वह मुझको नहीं मिलेगा, बिछड़ी डाली पर कुसुम ना आन खिलेगा। जब तब जाती हूँ क्या और सकूंगी कर मैं, किंतु आगे क्या भला और उत्तर मैं। जो दिया दोष जीवन भर दारुण सहकर, मेटूंगी क्षण में उसे बात क्या कहकर। बेटा सचमुच ही बड़ी पापनी हूँ मैं, मानवी रूप में विकट सांपनी हूँ मैं। मुझ ही प्रचंड अघमई कुटिल हत्यारी, धरती पर खोगी कौन दूसरी नारी। तब भी मैंने तारना सुनी जो तुमसे, मेरा मन पाता वही रहा है तुमसे। यस और जगत को तो छलती आई हूँ, पर सदा हृदय तल में जलती आई हूँ। अब भी मन पर है खींची अग्नि की रेखा, त्यागते समय मैंने तुझको देखा। पेटिका बीच में डाल रही थी तुझको, टूक टूक तू कैसे ताक रहा था मुझको। वह टुकुर टुकुर कातर अवलोकन तेरा, और सीलाभूत सर्पनी सा हृदय मन मेरा। ये दोनों ही सालते रहे हैं मुझको। रे कर्ण सुनाऊं व्यथा कहाँ तक तुझको। लज्जित होकर तू वृथावश रोता है, निर्घोष सत्य का कब कोमल होता है। धिक्कार नहीं तो मैं क्या और सुनूंगी, कांटे बोए थे कैसे कुसुम चुनूंगी। धिक्कार ग्लानि कुत्सा पछतावे को ही, लेकर जो बीता है जीवन निर्मोही। थे अमित बार अरमान हृदय में जागे, धर दूं उघार अंतर मैं तेरे आगे। पर कदम उठा पाई न ग्लानी में भरकर, सामने न हो पाई कुत्सा से डर कर। लेकिन जब कुरुकुल पर विनाश छाया है, आखिरी घड़ी ले प्रलय निकट आया है, तब किसी तरह हिम्मत समेट कर सारी आई मैं तेरे पास भाग्य की मारी। सोचा था आज भी अगर चूक जाऊंगी, भीषण अनर्थ फिर रोक नहीं पाऊंगी। इसीलिए शक्तियां मन की सभी संजोकर, सब कुछ सहने के लिए समुद्यत होकर आई थी मैं गोपन रहस्य बताने। सोधर बद के पातक से तुझे बचाने। सो बता दिया बेटा किस माँ का तू है, तेरे तन में किस कुल का दिव्य लहू है। अब तू स्वतंत्र है, जो चाहे वह कर तू। जा भूल द्वेष अथवा अनुजों से लड़ तू। कट गई कलक जो कसक रही थी मन में, हाँ एक ललक रह गई खिन्न जीवन में। थे मिले लाल छह पर बाम विधाता, रह गई सदा 5 सुतों की माता। अभिलाष लिए तो बहुत बड़ी आई थी, पर आस नहीं अपने बल की लाई थी। था एक भरोसा यदि तू दानी है, अपनी अमोघ करुणा का अभिमानी है। थी विदित वत्स तेरी कीर्ति निराली, लौटाता न कोई तेरे कभी द्वार से खाली। पर मैं अभाग्नि ही अंचल फैलाकर, जा रही रिक्त बेटे से भीख न पाकर। फिर भी तू जीता रहे ना अपयस जाने, संसार किसी दिन तुझे पुत्र पहचाने। अब आ क्षण भर मैं तुझे अंक में भर लूं, आखिरी बार तेरा आलिंगन कर लूं।
जमकर हो रही सिला दो मन में, थी छड़ी फूट कर सूख गया था तन में। वह लहर रहा फिर उर में आज उमर कर, वह रहा दृश्य के कूल किनारे भर कर। गुरुकुल की रानी नहीं कुमारी नारी, वह दीनहीन असहाय ग्लानि की मारी। सिर उठा आज प्राणों में झांक रही है, तुझ पर ममता के चुंबन में आंक रही है। इस आत्मदाह पीड़िता विस्लग्न कली को, तुझ में भुज खोले हुए दग्ध रमणी को, छाती से सुत को लगा तनिक रोने दे, जीवन में पहली बार धन्य होने दे। माँ ने बढ़कर जैसे ही कंठ लगाया, हो उठी कंठ कटित पुलक कर्ण की काया। संजीवन सी छू गई चीज कुछ तन में, बह चला निस्सग्न प्रास्वन वही मन में। पहली वर्षा में मही भीगती जैसे, भीगता रहा कुछ काल कर्ण भी वैसे। फिर कंठ छोर बोला चरणों पर आकर, मैं धन्य हुआ बिछड़ी हुई गोदी को पाकर। पर हाय स्वत मेरा न समय पर आई माता, सचमुच तुम बड़ी देर कर आई। अतएव न्यास अंचल का ले न सकूंगा, पर तुम्हें रिक्त जाने भी न दे सकूंगा। कि पूर्ण सभी की सभी तरह अभिलाषा, जाने दूं कैसे तुम्हें निराशा। लेकिन पढ़ता हूँ पाँव जननी हत्यागो, बनकर कठोर मुझको मत मांगो। लेकिन निमित्त संगर का दुर्योधन है, सच पूछो तो यह कर्ण पार्थ का रण है। छीनो सुयोग मत मुझे अंक में लेकर, यश मुकुट मान कुल जाति प्रतिष्ठा देकर। विष तरह तरह का हंसकर पीता आया, बस एक ध्येय के हित में जीता आया। कर विजित पार्थ को कभी कृति पाऊंगा, और प्रतिम वीर वसुधा पर कहलाऊंगा। आ गई घड़ी वह पर्न पूरा करने की, रन में खुलकर मारने और मरने की। इस समय नहीं मुझे शैथिल्य भरो तुम, जीवन व्रत से मत मुझको विमुख करो तुम। अर्जुन से लड़ना छोड़ कृति और क्या लूंगा, क्या स्वयं आप अपने को उत्तर दूंगा। मेरा चरित्र फिर कौन समझ पाएगा, सारा जीवन ही उलट पलट जाएगा। तुम दान रट रही किंतु क्यों माता, पुत्र ही रहेगा सदा जग में दाता। दुनिया तो उससे सदा सभी कुछ लेती है, पर क्या माता भी उसे नहीं कुछ देती। मैं एक कर्ण अतएव मांग लेता हूँ, बदले में तुमको 4 कर्ण देता हूँ। छोड़ूंगा मैं तो कभी नहीं अर्जुन को, तोड़ूंगा कैसे स्वयं पुरातन प्रण को। पर अन्य पांडवों पर मैं कृपा करूंगा, पाकर भी उनका जीवन नहीं हरण करूंगा। पर जाओ हर्षित हृदय सोच यह मन में, पालूंगा जो कुछ कहा उसे मैं रन में। कुंती बोली रे हटी, दिया क्या तूने निज को लेकर ले नहीं किया तूने। बनने आई थी 6 पुत्रों की माता, रह गया बाम का पर बाम ही विधाता। पाकर न एक को और एक को खोकर, मैं चली 4 पुत्रों की माता होकर। कह उठा कर्ण 6 और 4 को भूलो, माता या निश्चय मान मोद में फूलो। जीते जी भी या समर झेल दुख भारी, लेकिन होगी माँ अंतिम विजय तुम्हारी। रण में कट मर कर जो भी हानि सहेंगे, 5 के 5 ही पांडव किंतु रहेंगे। गुरुपति न जीत कर निकला अगर समर से, या मिली वीर गति मुझे पार्थ के कर से। फिर तुम किसी तरह गोदी की धनी रहोगी, पुत्रनी 5 पुत्रों की ही बनी रहोगी। पर कहीं काल का कोप पार्थ पर बीता, वह मरा और दुर्योधन रण में जीता। मैं एक खेल फिर जग को दिखलाऊंगा, जय छोड़ तुम्हारे पास चला आऊंगा। जग में जो भी निर्दलित है, प्रताड़ित जन है, जो भी हीन है, निंदित है, निर्धन है, यह कर्ण
उन्हीं का सखा बंधु सहचर है। विधि की विरुद्ध ही उसका रहा समर है। सच है कि पांडवों को न राज्य का सुख है, पर केशव जिनके साथ उन्हें क्या दुख है। उनसे बढ़कर मैं क्या उपकार करूंगा, है कौन त्रास केवल मैं जिसे हरूंगा। हाँ अगर पांडवों की न चली इस रण में, वे हुए हतप्रस किसी तरह जीवन में। राधे न कुरुपति का सहचेता होगा, वह पुनः निस्वह दलितों का नेता होगा। है अभी उदय का लग्न दृश्य सुंदर है, सब और पांडु पुत्रों की कीर्ति प्रखर है। अनुकूल ज्योति की घड़ी न मेरी होगी, मैं आऊंगा तब रात अंधेरी होगी। यश मान प्रतिष्ठा मुकुट नहीं लेने को, आऊंगा कुल को अभय दान देने को। परिभव प्रदा भ्रम भय हरने आऊंगा, दुख में अनुजों को बुझ भरने आऊंगा। विषम विपत्ति में उन्हें जननी अपना कर, बांटने दुख आऊंगा हृदय लगाकर। तब मैं जीवन आभा भरने आऊंगा, किस्मत को फिर ताजा करने आऊंगा। पर नहीं कृष्ण के कर की छा जहां है, रक्षिका स्वयं अच्युत की बाह जहां है। उस भाग्यवान का भाग्य छार क्यों होगा, सामने किसी दिन अंधकार क्यों होगा। मैं देख रहा हूँ कुरुक्षेत्र के रण को, नाचते हुए मनुजों पर महामरण को। सोनित से सारी मही विक्लिन लथपथ है, जहां रहा किंतु निर्बाध पार्थ का रथ है। काट रहे हरि आप तिमिर की कारा, अर्जुन के हित पर बह रही उलट कर धारा। सतपास व्यर्थ रिपु का दल फैलता है, पर जाल तोड़ कर हर बार निकल जाता है। मैं देख रहा हूँ जननी कि कल क्या होगा, इस महासमर का अंतिम फल क्या होगा। लेकिन तब भी मन तनिक न घबराता है, उत्साह और दुगना बढ़ता जाता है। बच चुका काल का पटा भयानक क्षण है, दे रहा निमंत्रण सबको महामरण है। छाती के पूरे पुरुष प्रलय झेलेंगे, झंझा की उलझी लटे खींच खेलेंगे। कुछ भी न बचेगा शेष, अंत में जाकर विजयी होगा संतुष्ट तत्व क्या पाकर। कौरव विलीन इस पथ पर हो जाएंगे, पांडव क्या उससे भिन्न रह जाएंगे। है एक पंथ कोई जीत या हारे, खुद मरे या कि बढ़कर दुश्मन को मारे। एक ही देश दोनों को जाना होगा, बचने का कोई नहीं बहाना होगा। निस्सार द्रोह की चिंता व्यर्थ यह रण है, खोखला हमारा और पार्थ का प्रण है। फिर भी जाने किस लिए ना हम रुकते हैं, चाहता जिधर को काल उधर ही झुकते हैं। जीवन सरिता की बड़ी अनोखी गति है, कुछ समझ नहीं पाती मानव की मति है। बहती प्रचंडता से सबको अपना कर, सहसा खो जाती महासिंधु को पाकर। फिर लहर धार वृत्त की नहीं निशानी, सबकी रह जाती केवल एक कहानी। सब मिल हो जाते विलय एक ही जल में, मूर्तियां पिघल मिल जाती धातु रसल में। सो इसी पुण्य भू कुरुक्षेत्र में कल से लहरें हो एकार मिलेंगी जल से। मूर्तियां खूब आपस में टकराएंगी, तारल्य बीच फिर गल कर खो जाएंगी। आपस में हो हम खरे यानी हो खोटे, पर काल बलि के लिए सभी हैं छोटे होकर कल से सब साथ मरेंगे। शत्रुता न जाने कहाँ समेट धरेंगे। लेकिन चिंता यह वृथा बात को जाने दो, जैसा भी हो कल का प्रभाव आने दो। दिखती किसी भी तरफ न उजियाली है, सत्य ही आज की रात बड़ी काली है। सूर्य तम में तब छिप जाते हैं, किरणों के अन्वेषी अब अकुलाते हैं। पर धूमकेतु बस इसी तरह आता है, रोशनी जरा सा मरघट में फैलाता है। हो रहा मौन राधे चरण को छूकर,
दो बिंदु अश्रु की गीर दृगों से छूकर बेटे का मस्तक सूंघ बड़े ही दुख से कुंती लौटी कुछ कहे बिना ही मुख से। कुंती लौटी कुछ कहे बिना ही मुख से।